ओ ये देख भाई क्या वीडियो को है लास्ट तक यार। वॉच करना है भाई, क्या लाया उसके लिए देखनी है, वो पहन के रही है, अरे देखो भाई पहले तो नया ये क्या सूट है। आ गया। ये बुड्ढू सोफा ये पूरा वर्क बेड भी बन पुराने जाता है, बेड जमाने का बनाने सोफा है। लगेंगे अच्छा ये तो वही है ना जो बेड भी वो बन बेड जाता बन है। गया भाई। अभी बना के दिखाता बेड हूँ। बनने के बाद ये कैसे लगे, इसमें लेट इस पड़ पे रहा तो है हम भाई। सो भी सकते हैं। अरे अच्छा ड्राइंग सोफा रूम में किस कौन किस सोता है? पसंद है, यहाँ पे उसके तो साथ बस ये लेट भी के मिलता है टीवी सोफने के देखेंगे लिए, वो भी सो ऐसे। गई। अरे हाँ एक मिनट सोते वापस सोते बनाता उसे हूँ। सोफा बना दिया, सोफा देख बना बन कर गया एक सोफा तरफ फिर रख से। दिया। चल इसको हम करने टेबल के की बाद साइड कहाँ ही से कर मिलेगा देंगे। ये, हाँ अभी इधर करता हूँ। देखना भाई। ये फिर से दिखा रहा है ले कर दिया क्या सेट क्या टेबल बन के जाता सामने। है, हाँ अब इतना सही लग हल्का रहा है, है। टेबल के राउंड सारे सोफे हो चलो गए। अब इसकी अनबॉक्सिंग करूँ। हाँ करते हैं, मुझे भी देखने दूसरे क्या है। लाइक लेकिन करना, चैनल अनबॉक्सिंग में तभी करूंगा सब्सक्राइब कर जब तू लेना, सब्सक्राइब किस करने को किस को बोलेगा। अच्छा पसंद आता जल्दी से है।